हेलो फ्रेंड्स, आज मैं कोल्ड और कफ़ के लिए बहुत ही अमेजिंग टी लेके आई हूँ। इसके लिए मैं सबसे पहले लौंग और काली मिर्च लेके और छोटे से अदरक को छोटे-छोटे टुकड़ों में लेके उसे अच्छे से मैंने कूट लिया है और एक पैन में पानी गर्म होने के लिए रख देंगे। उसमें ये अजवाइन डाल देते हैं और ये जो मैंने मसाला लौंग, काली मिर्च और अदरक को डाला है उसे भी डाल देंगे। थोड़ा-सा टर्मरिक पाउडर इसमें डाल लेते हैं जो कि एंटीबायोटिक का काम करता है और कोल्ड और कफ़ के लिए ये बहुत ही अच्छा काढ़ा बनता है। और इसे अब हम जब ये अच्छे से खोल जाए तो छान लेते हैं और ये टी हमारी बनके रेडी हो जाती है। प्लीज़ फ्रेंड, इसे इस ठंड में ज़रूर बनाएं क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी रहता है और इससे आपकी खांसी और सर्दी बहुत ही आराम से ठीक हो सकती है। और इसमें अगर आप चाहें तो थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते हैं। वैसे यहाँ पर मैंने सेंधा नमक लिया हुआ है, रॉक साल्ट, इसे मैं हल्का सा इसमें डाल